जब आप अपनी नकल्स क्रैक करते हो तो आपको लगता है कि हड्डियां वहां आवाज कर रही हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। देखो, हमारे जॉइंट्स में एक लुब्रिकेंट होता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इसमें कुछ गैसेस घुली होती हैं। जब आप अपनी उंगलियों को स्ट्रेच या बेंड करते हो तो जॉइंट थोड़ा अलग हो जाता है और अंदर नेगेटिव प्रेशर बनता है। ये प्रेशर छोटे छोटे गैस बबल्स को जल्दी से बना देता है और जब ये बबल्स बर्स्ट होते हैं तो वही पॉप की साउंड आती है। एक बार जॉइंट क्रैक करने के बाद करीब 20 मिनट लगते हैं बबल्स को फिर से बनने में। इसी वजह से आप उसी नकल को तुरंत दोबारा क्रैक नहीं कर सकते।